आज हम बात करने वाले हैं जेस्टेशनल सैक के बारे में। जेस्टेशनल सैक होता क्या है और ये कब बनता है, और हमने तो इसका नाम ही पहली बार सुना है, हमें तो इसके बारे में कुछ पता ही नहीं है। हमारा बेबी तो हमको दिखाई नहीं दिया ये जेस्टेशनल सैक होता क्या है। तो टेंशन मत लीजिए, आपके सभी डाउट इस वीडियो में मैं क्लियर कर देने वाली हूँ। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सभी? आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे। आपको थंबनेल देख के पता लग ही गया होगा जेस्टेशनल सैक के बारे में आज की वीडियो रहने वाली है। जेस्टेशनल सैक एंड योग सैक के बारे में कि ये क्या होता है। ठीक है, तो टाइम ना वेस्ट करते हुए अपने टॉपिक पे आते हैं। उससे पहले चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि वीडियो के आने वाली सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो फ्रेंड्स देखिए, जब आप प्रेग्नेंट होती हैं, जैसे ही आपकी किट में 2 लाइन डिटेक्ट हो जाती है, तो 2 लाइन आने के बाद आप क्या करते हैं, कई महिलाएं होती हैं बहुत सारी जिनकी फैमिली अलाउड नहीं करती कि इतनी जल्दी इस डॉक्टर के पास जाना जरूरी नहीं है, लेकिन कई आजकल बहुत मतलब ये हमारा देश जो है इतना आगे चला गया है, सभी लड़कियां सभी औरतें जो है बहुत समझदार हो गई हैं। ठीक है, जो पढ़ी लिखी हैं और जो नहीं भी पढ़ी लिखी है, सब किसी में दिमाग है, वो अपने बच्चे के साथ किसी भी तरीके का रिस्क नहीं लेना चाहती। तो जैसे ही उनकी लाइन आती है तो वो डॉक्टर के पास जाते हैं, 1 दिन 2 दिन या हफ्ते भर के अंदर में जाते हैं। तो डॉक्टर के पास जाते हैं तो आपका फर्स्ट सोनोग्राफी होता है जो कि बहुत अर्ली होता है। तो उस समय हमें जेस्टेशनल सैक हमारा सोनोग्राफी में दिखता है, अल्ट्रासाउंड में। तो वो अल्ट्रासाउंड जो है जब आप करवाएंगे तो आपको ये, आप कई महिलाएं ये भी सोचती हैं कि इतना जल्दी क्या हमें हमारा बच्चा दिख जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, आपका पीरियड मिस हुए 12 दिन हो गए, 15 दिन हो गए, जितने भी दिन हो गए, लेकिन सोनोग्राफी में वो आ ही जाता है। तो आप जब जाएंगे तो आपको या एक तो एब्डोमिनल मतलब पेट के ऊपर से स्कैन किया जाता है, और एक जो है इंटरनली किया जाता है टीवीएस के द्वारा। तो आपको जब वो अंदर से स्कैन करते हैं तो वो थोड़ा कॉस्टली भी होता है, और साथ में उसका अच्छा रोल होता है क्योंकि उसमें बेबी को बिल्कुल करीब से देखा जाता है। तो जेस्टेशनल सैक जो होता है वो बच्चे का घर होता है, उस समय उसका घर जो है उसका निर्माण हो रहा होता है, उसी में हमारा बच्चा आएगा, उसी में ही सब कुछ तैयार होगा। तो वो जेस्टेशनल सैक जो होता है वो आपको बच्चे का घर, जिसको डॉक्टर बोलेंगे, आपको ये नहीं बोलेंगे कि जेस्टेशनल सैक, कई बार बोल भी देते हैं, तो वैसे डॉक्टर यही आपको समझाते हैं आपके बच्चे का घर है। तो जेस्टेशनल सैक के अंदर में साथ में ही एक योग सैक होता है। जेस्टेशनल सैक इस तरीके का राउंड होता है, उसी के अंदर एक छोटा सा एक और राउंड होगा, वो होगा योग सैक। योग सैक और जेस्टेशनल सैक का बहुत ही महत्वपूर्ण रोल है। जेस्टेशनल सैक तो बच्चे का घर होगा, और योग सैक जो है आपके बेबी को ऑक्सीजन सभी चीजें सप्लाई करेगा, जिससे कि आपका बच्चा जो है आगे जाके ग्रोथ करेगा। बाद में प्लेसेंटा जो है वो बनता है, तो योग सैक अपने आप जो है उसमें डिसॉल्व हो जाता है। तो जेस्टेशनल सैक, और कई केसों में उस समय जब अर्ली स्कैन कराएंगे तो योग सैक और जेस्टेशनल सैक दिखेगा, फिटल नहीं दिखाई देगा। और अगर आप 2 महीने पे चाहते हैं तो आपको जेस्टेशनल सैक, योग सैक प्लस फिटल भी दिखाई देगा, और फिटल की हार्ट बीट भी आ चुकी होगी। फिटल की हार्ट बीट जो है वो 6 से 7th वीक के अराउंड आ जाती है। कई केसों में देखा गया है कि 8 से 10 वीक भी लग जाते हैं हार्ट बीट आने में, लेकिन आप टेंशन बिल्कुल भी मत लीजिएगा कि हाँ हमारी हार्ट बीट नहीं आई है या इस तरह की कोई प्रॉब्लम है। हार्ट बीट आ जाती है, इतना टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। साथ में अब बात करते हैं, जब जेस्टेशनल सैक और योग सैक हमको दिखाई दे देता है तो उसके बाद हमारा नेक्स्ट स्कैन जो है फिटल की हार्ट बीट देखने के लिए कब किया जाएगा। तो हमें डॉक्टर 10 दिन के बाद बुलाते हैं, जिसमें फिटल की हार्ट बीट दिखाई देती है, और उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट स्कैन होगा वो होगा एंटी स्कैन होता है, वो जो कि 3 मंथ्स पे होता है। तो मतलब 11 से 13 वीक्स 14 वीक्स के अराउंड होता है वो स्कैन, बहुत ही जरूरी होता है, उसको जरूर करवाइएगा। तो ये जो जेस्टेशनल सैक होता है बच्चे का घर होता है, कई केसों में ये घर तो होता है, लेकिन हम जब डॉक्टर सोनोग्राफी में देखते हैं तो उसमें योग सैक नहीं दिखाई देता। फिर डॉक्टर वेट करते हैं कि क्या पता 10 दिन के बाद बुलाएंगे तो योग सैक दिखाई देगा। कई केसों में 10 दिन के बाद भी योग सैक नहीं दिखाई देता, तो डॉक्टर इसको अर्ली मिसकैरेज मान जाते हैं कि ये
आगे सफर नहीं करने वाला है, ये इसका कोई रोल नहीं रह जाएगा। बहुत केसों में देखा गया है बहुत कि जेस्टेशनल सैक तो हमारा बन जाता है, डबल लाइन आ जाती है, तो लेकिन हम डॉक्टर के पास जाते हैं, उसमें योग सैक नहीं आया, फिटल भी नहीं दिखाई दिया, फिटल की हार्ट बीट भी नहीं दिखाई दी, तो उसको हम अर्ली मिसकैरेज मान जाते हैं। और ये टेस्ट कराना बहुत जरूरी होता है। कई बार क्या होता है कि एक्टोपिक प्रेगनेंसी हो जाती है, जो कि यूट्रस में ना हो के हमारे फैलोपियन ट्यूब में हो जाती है, गर्भाशय में ना रह के वो ट्यूब में ही डेवलप होने लगती है। तो जब हम ये टेस्ट कराते हैं तो हमको दिखाई देता है कि 2 लाइन तो आई है बट प्रेगनेंसी कहीं दिखाई नहीं दे रही है, इसका मतलब हमको एक्टोपिक प्रेगनेंसी हुई है। तो जिसका अगर हम समय से इलाज करवा लें, समय से इसको हटवा दे तो बेटर है, नहीं तो आपकी एक ट्यूब जो है वो निकलवानी भी पड़ सकती है अगर आपने इस तरीके की देरी की तो। इसीलिए मैं कहती हूँ जैसे ही आपको पता लगता है तो डॉक्टर के पास तुरंत ही जाए, क्योंकि आजकल एक्टोपिक प्रेगनेंसी बहुत हो रही है, तो इसीलिए बोल रही हूँ मैं आपको। सो आई होप कि आपको समझ आया होगा जेस्टेशनल सैक क्या होता है, योग सैक क्या होता है और फिटल पोल क्या होता है। तो जेस्टेशनल सैक जब आपका 5 to 6 वीक में आ जाता है, योग सैक भी दिखाई दे देता है, फिटल भी आपको 6 वीक के अराउंड दिख जाता है, हार्ट बीट जो होती है वो 7th वीक तक आ जानी चाहिए या 10th वीक तक आ जानी चाहिए, तो आपकी प्रेगनेंसी नॉर्मल मानी जाएगी। तो आई होप कि आपको वीडियो समझ आ गई होगी। इसी के साथ मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, बाय।